પોલીસ બંદોબસ્ત પણ સાથે રાખવામાં આવ્યો હતો સુરત મહાનગરપાલિકા દ્વારા માથાભારે આરીફ શેખ મિડી ઘરનું ડિમોલિશન કરાયું હતું ગુજતી ટોક આરોપીના ઘરના કેટલાક ભાગનું કરાયું હતું

एक फ्लाई ओवर बना के रास्ते के ऊपर से और दोनों घरों को जोड़ रखा था एस एम सी की तरफ से नोटिस भी दिया गया था लेकिन उसकी अवमानना की गई और वो फ्लाई ओवर को एज इट इज रखा गया तो एस एम सी के अधिकारियों के साथ में ये डिमोलिशन का जो काम है ये अभी हो रहा है और पुलिस जब्ता साथ में है इस इसपे सात गुना है चार जुगाड़ के हैं और दो राइटिंग के हैं, एक टोक है एक तो अभी आरोपी जो है वो बैल के ऊपर है और घर में है और कितना किया था कितना किया था फ्लाई ओवर जैसा बनाया हुआ है लोहे का फ्लाई ओवर है तो उसको थोड़ा एस एम सी के अधिकारी लगे हुए हैं पुलिस का जाप्तर साथ में और रिमॉर्मेशन कर दिया जाएगा इस तरह के जो भी सामाजिक तत्व हैं जो सरकारी ज़मीन पर प्राइवेट जमीन पर गैरकायदे से कब्जा कर लेते हैं बांध काम करते हैं हम लोग अभी उनकी लिस्ट तैयार कर रहे हैं जहाँ जहाँ हमें इन्फॉर्मेशन मिल रही है और बाद में एस के साथ मिलकर कायदे से करे गई